हेलो मॉम्स, सर्दी का मौसम स्टार्ट होते ही बेबी की खांसी भी स्टार्ट हो जाती है और मॉम्स की टेंशन डबल। आज मैं आपको बताऊंगी कि बेबी को बार बार कफ क्यों होता है और ऐसे में क्या करना चाहिए। कोल्ड एयर इरिटेशन। ठंडी और ड्राई हवा जब बेबी के गले में जाती है तो वो बेबी के गले को इरिटेट करती है, इसीलिए कफ स्टार्ट हो जाती है। बेबी को जितना हो सके ठंडी हवा से बचाएं और जब भी बाहर जाए या घर में उसकी नेक प्रॉपर्ली कवर रखें। म्यूकस फ्रॉम कोल्ड। जब बेबी को नज़ला जुकाम होता है तो नाक का म्यूकस गले में जाता है और कफ स्टार्ट होती है। नाक क्लीन रखें, सैलन ड्रॉप्स डॉक्टर की एडवाइस से यूज करें। ड्राई रूम एयर। हीटर या क्लोज रूम की वजह से हवा ड्राई हो जाती है जो कफ को बढ़ाती है। रूम में ह्यूमिडिफायर या पानी का बॉल रखें। वीक इम्यूनिटी। छोटे बेबीज का इम्यून सिस्टम वीक होता है, इसलिए कफ जल्दी लग जाती है। ब्रेस्ट फीडिंग इम्यूनिटी को नेचुरली स्ट्रॉन्ग करती है। लाइंग फ्लैट आफ्टर फीड। फीड के बाद अगर बेबी को बिल्कुल सीधा लिटा दे तो उससे मिल्क ऊपर आकर कफ की वजह बनता है। फीड के बाद 15 से 20 मिनट बेबी को सीधा पकड़कर रखें। अगर कफ के साथ फीवर, सांस का मसला या फीडिंग कम हो जाए तो डॉक्टर्स को जरूर दिखाएं।